अस्सलाम फ्रेंड्स, क्या हाल चाल है? सब खैरियत है। वीवो Y04 4 GB की रैम है और 64 GB की स्टोरेज है। ठीक है, मैं आपके सामने मोबाइल की अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ और मोबाइल बहुत ही प्यारा है। सबसे ज़्यादा हमारे शॉप पर ये सेल होने वाला मोबाइल है। ठीक है, गोल्ड कलर है मोबाइल का, बहुत ज़्यादा पॉपुलर मोबाइल है। जैसे कि मैं बोलता हूँ, हमारे पास तमाम मॉडल ऑल अवेलेबल होते हैं। ठीक है, और ये देखे भाई की खुशी चेहरे पे, ये मोबाइल ऑन हो गया है। ये ले भाई अपना मोबाइल।